यह लड़की मोहल्ले से कपड़े इकट्ठा करके धोबी घाट जाती है। वहाँ पर वह नदी किनारे कपड़े धो रही होती है। तभी एक विशाल केकड़ा लड़की उस पर हमला कर देता है और पानी में खींच लेता है। तभी एक भूखे बगुले की नजर केकड़े पर पड़ती है। बगुला पानी में गोता लगा देता है और केकड़े को पकड़कर आसमान में अपने दोस्तों के साथ पार्टी करने के लिए उड़ जाता है। साथ ही केकड़ा लड़की को अपने पंजों में पकड़े रहता है। बगुला अपने दोस्तों के पास पहुंच जाता है, लेकिन उन्हें केकड़े को पकाना नहीं आता था। तभी यह लड़की उन बगुलों के लिए केकड़े को पकाकर सब में बांट देती है। सारे बगुले केकड़े को खा लेते हैं और लड़की की जान बच जाती है।